तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी शॉट। तो आज हम एक मेरा प्यारा सा स्कूटर गिफ्ट अनबॉक्सिंग करेंगे। तो वो मेरे पेरेंट्स ने दिया, चलो करते हैं। तो गाइस चलो देखते हैं मेरा गिफ्ट आया कि नहीं। तो इतना बड़ा गिफ्ट का बॉक्स है। ये देखो इतना बड़ा गिफ्ट का बॉक्स, और इधर बनिए स्कूटर। तो चलिए स्कूटर को पहले स्कूटर खोल दिया था, तो चलो आपको दिखाई ही देती हूँ खुला स्कूटर। ये देखो, और इसमें ना ये देखो एल्सा भी बनी है। तो मैं अभी इसको चला के दिखाती हूँ। चलो तो गाइस चलो इस चला के स्टार्ट। तो गाइस स्कूटर हमारी ऐसी थी। तो ये मेरे पेरेंट्स ने बोला था कि मैं एग्ज़ाम के पहले तुमको गिफ्ट दूंगी, एग्ज़ाम के बाद। सो बाय गाइस, बाद में मिलते हैं हमारे न्यू शॉट में। बाय।